أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. كل امرئ بما كسب رهين. صدق الله العظيم. نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف کی بجائی بڑائی اس سے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق مالک میرا اور آپ کا مربی ہے. اس سے اللہ کی ساری تعریفیں ہیں، جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعد اس کے آپ کے میرے آقا جو جا کے سردار سردار الانبیاء پر کروڑ ہاں کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام. صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم. ابھی اکرام بزرگوں، عزیز دوستوں، نوجوان ساتھی ہو، اللہ اس کے رسول سے محبت کرنے والے دیوار، قرآن مجید کی چند آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے، اور یہ آیتیں 27 پارے کی ہیں. 27 پارے کا ایک سورہ سورہ طور، جو کہ سورہ نمبر 52 ہے، 52، اس کے پہلے رکوع کی ہی یہ آیتیں ہیں. آیت نمبر 17 سے لے کر 21 تک میں نے تلاوت کی ہے. سورہ طور یہ مکی سورت ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید میں دو قسم کی سورتیں ہیں، ایک مکی ہے، مدنی. مکی سورتیں زیادہ ہے، مدنی صورتیں کم ہیں. مدنی صورتوں میں احکام اور مسائل زیادہ ملے گا، احکام اور مسائل زیادہ ملے گا، انتظامی امور کے مسائل زیادہ ملے گا. اس کے برخلاف مکی صورتوں میں بالخصوص ان تین عناوین پر، ان تین مضامین پر، ان تین ٹاپک پر زیادہ آیتیں ملیں گے. ایک توحید، دوسرا رسالت، رسالت سے مراد نبی کو مانو، نبی پر ایمان لاؤ، اور تیسرا آخرت. آخرت کے اندر ایک تو مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ہے، یہ بار بار آپ کو ملے گا، اور ساتھ ہی ساتھ مرنے کے بعد جو زندگی ہے، چاہے وہ جنتی زندگی ہو چاہے وہ جہنمی زندگی ہو، دونوں کا تذکرہ قرآن مجید میں ملتا ہے. صرف جنت اور جہنم کا صرف تذکرہ نہیں ملتا ہے، بلکہ باقاعدہ قرآن جب جنت کا تذکرہ کرتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی واقعہ وہاں پر رونما ہو رہا ہے، کوئی واقعہ ہو رہا ہے. اور بسا اوقات تو اتنا زیادہ گہرائی کے ساتھ اور گہرائی کے ساتھ، اتنا باریکی کے ساتھ قرآن بیان کرتا ہے جنت کا، کہ جو انسان پڑھتا ہے، سنتا ہے، اس کو ایسا لگتا ہے کہ وہ خود جنت میں ہے، اس کے ساتھ سارا معاملہ ہو رہا ہے. بڑا عجیب انداز ہے قرآن کا. صرف کوئی بات کہہ دینا، کسی بات کا ذکر کر دینا، کسی بات کا تذکرہ کر دینا،
किसी बात को बस यूं ही एक कहानी के तौर पर बयान कर देना कुरान के अंदाज में। कुरान जब बात करता है तो अपने साथ में ले लेता है सामने वाले को, अपने साथ कर लेता है, अपने साथ घोलमोल कर लेता है, भुला लेता है, और इतना ज्यादा मुतासिर करता है कि इंसान सचमुच कुरान की बातों में ख्याली एतबार से बह जाता है, डूब जाता है। उसी तरह जब जहन्नम का तस्किरा करता है तो सिर्फ जहन्नम है, जहन्नम में ऐसा है वैसा ही नहीं। जब जहन्नम का तस्किरा होता है तो बाकायदा पढ़ने वाले ऐसा लगता है कि जहन्नम का तस्किरा हो रहा है और मैं सब देख रहा हूं, मैं खुद जहन्नम में हूं, तो उसकी शिद्दत को, उसकी कैफियत को महसूस करता है। ये कुरान का अंदाज है। आप कोई भी दुनिया की दूसरी कोई भी आप किताब अगर आप पढ़ के देखेंगे ये अंदाज आपको नहीं मिलेगा। हालांकि बहुत सारे राइटर्स मुसन्निफ कोशिश करते हैं कि ऐसा लिखे कि पढ़ने वाला उसमें गुम हो जाए, लेकिन वो बात पैदा नहीं होती जो कुरान में। हालांकि कुरान की आयतें तरतीबवार नहीं है, सीक्वेंशियल नहीं है, तब भी ये अजीब जाजिबियत, ये अजीब कशिश कुरान मजीद है में, कुरान मजीद में मौजूद है कि पढ़ते पढ़ते इंसान इसमें खो जाता है। लेकिन आम जासूसी नावेल या आम किताब में और कुरान में एक बहुत बड़ा फर्क है। तो ये कि आम जासूसी किताब, आम नावेल वाली किताब, उसको बगैर मोहब्बत, बगैर अकीदत के अगर आप पढ़ें, हो सकता है उसके साथ आप बह जाएं, उसके साथ डूब जाएं। कुरान का मामला ऐसा नहीं है। कुरान के साथ बहने और डूबने के लिए मोहब्बत और अकीदत और ईमान का होना लाजमी है, वरना ये डायरेक्टली शहीदी कर देता। शहीद से मुराद जो इस जिस शख्स को इससे मोहब्बत ना हो, अकीदत ना हो, ईमान ना हो और पढ़े, तब भी वो इसके वार से बचता नहीं है। इसके अंदर कुछ बातें ऐसी रहती कि जो दिल के आर पार हो जाती है, शहीद हो जाता हूं। इसके बाद तो मजबूरन ईमान ले आता, मजबूरन ईमान ले आता। जैसा कि कई साल पहले पेपर में एक वाक्य आया था, एक साइंटिस्ट साइंसदान का तजुर्बा उसमें लिखा गया। तजुर्बा इस तरह था कि वो स्पेस का साइंटिस्ट था, खला का, सैटेलाइट रॉकेट में बैठकर जाते थे स्पेस में, खला में वहां पे स्टडी करते थे, रिसर्च करते थे। तो उसने कुछ चीजें खला में रहकर जमीन के ऊपर ही कुछ चीजों का उसने मुआयना किया था, कुछ तजुर्बात उसने किए थे, कुछ गौर फिक्र उसने किया था। तो जाहिर बात है जैसे डेली हम यहां से बॉम्बे जाए ट्रेन में बैठ के, तो आंख बंद करके या आंख पर पट्टी बांध के चलते हैं, खिड़की में बैठते हैं, देखते हैं बाहर नजारे, देखते हैं कुछ ना कुछ कुछ अलामत अपने मालूम हो जाती है कि इतने किलोमीटर बाद ये आ जाता है, इतने किलोमीटर बाद ये गांव आ जाता है, इतने किलोमीटर बाद ये क्या कहते हैं माइल स्टोन आ जाता है जिसपे लिखा हुआ रहता है, इतने किलोमीटर बाद ब्रिज आ जाता है, एक आदत हो जाती है। तो वैसे वो भी आना जाना इसका जैसा भी था तो वो गौर किया करता था। हुआ उसके साथ ऐसा कि जब एक मरतबा आया जमीन पे तो एक उसके दोस्त से मुलाकात हुई, दोस्त से मुलाकात हुई, बातचीत के दरमियान माशाल्लाह जानकार थे, इल्म रखते थे, आलिम भी थे। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला कुरान में दिन और रात का तस्किरा करते हुए कहता है कि दिन के बाद रात आती है और रात के बाद दिन आता है। क्या कुरान? दिन के बाद रात आती है और रात के बाद दिन आता है, ऐसे दिन के बाद रात आती है जैसे रात दिन को पकड़ रही हो, और रात के बाद दिन ऐसे आता है जैसे दिन रात को पकड़ रहा हो, लपक कर ले रहा हो। ऐसा मफहूम, ऐसे ऐसा तर्जुमा कुरान में मिलता है। बातों जब उन्होंने बात कही तो बड़ी हैरत
वाली सूरत बन गई उसकी, सोच में पड़ गया और पूछा कैसा कुरान में है क्या? हाँ कुरान में है, इतना क्लियर है, इतना क्लियर है, हो नहीं सकता है ऐसा, नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये जब कुरान नाजिल हुआ तुम्हारे हिसाब से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, वो तो 1450 साल पहले है। ये तो आज इतनी तरक्की कर गई टेक्नोलॉजी, आज मैं ऊपर गया तो जमीन के ऊपर जब दिन और रात में बदलती रही थी तो मैंने ये कैसे देखा हूं कि जैसे दिन के पीछे रात भाग रहा है और रात के पीछे दिन भाग रहा है, लपक कर उसको खा रहा हो, हजम कर रहा हो। इतना ऊपर जाने के बाद, इतने सालों के बाद मैंने ये तजुर्बा किया तो शायद 1400 साल पहले ऊपर कौन गया था जिसने ये बातें नाजिल किया तुम्हारे अंदर? तुम तो साइंटिस्ट हो नहीं, तुमने तो कभी तजुर्बा नहीं किया। तो बड़ा प्यार और सिंपल एक ही जवाब उन्होंने जवाब दिया कि 1450 साल पहले मैं भी नहीं गया, मोहम्मद साहब भी नहीं गए, ऊपर जाने की जरूरत ही नहीं है, एक किताब जिसे नाजिल की वो ऊपर ही रहता। क्या समझ गया? जिसने किताब नाजिल की ऊपर ही रहता और वही खालिक है जिसने इसको बनाया, तो मखलूक के बारे में उसको ज्यादा इल्म रहेगा। मखलूक का इल्म मखलूक को नहीं रहेगा, मखलूक का इल्म खालिक को ज्यादा रहेगा। कुरान में अल्लाह सवाल करता है कि बताओ जिसने पैदा किया उसको ज्यादा मालूम रहेगा या जिसने पैदा नहीं किया? ये अल्लाह का सवाल है कुरान में। जिसने पैदा किया उसको ज्यादा इल्म रहेगा मखलूक का या उसको जिसने पैदा नहीं किया? ये अलग शिर्क के खिलाफ अल्लाह का सवाल है। ये सवाल है दलालत, दलील के तौर पर सवाल है ये। लेकिन इस बात में, इसमें एक बात ही सवाल ये भी समझ में आ रहा है कि मखलूक को सबसे ज्यादा वही जानने वाला है। जैसे उसको ये बात समझ में आ गई तो वहां से और फिक्र करने लगा कि भाई जमीन को इतने दूर जाने के बाद मैं इस किस्म का हाल देखता हूं, इस किस्म की कैफियत देखता हूं, तो कुरान में 1450 साल हो भी साइंस तो अब तरक्की कर रही है, इनको कैसे मालूम हुआ? मालूम हुआ कि ये कुरान अल्लाह के नाजिल करता है। तो कुरान इस तरह जो ईमान नहीं लाते, जो नहीं मानते, जो अकीदत नहीं रखते, वो सीधा शहीद हो जाते। शहीद का मतलब दिल के आर पार हो जाती बातें बातें। ऐसे बहुत सारे वक्त आते मेरे सामने, मरजल बहरन यल्तकियानि बैनहुमा बरज़खुन ला यबगियान, कि हमने दो नहरें बहा दी एक दूसरे से, एक आपस में नहीं मिलती, एक का पानी मीठा एक का पानी खारा। इसको ऊपर भी कईयों साइंसदान हैरान हो गए कि ये तो समंदर के पूरे क्या बोलते हैं, समंदर की सारी धूल तो हम छान मारते हैं, पूरे समुद्र को हम खंगालते हैं, कुरान में आयत कैसे हो सकती? और तुम्हारे बोलने के साथ ये आयत वहां नाजिल हुई जब रेगिस्तानी रेत है, रेती रेत है, पानी का तो तस्वीर भी नहीं आते, पानी में नियामत है, उनको कैसे मालूम सकते हैं समंदर में कहां और क्या है? ये जो मुतजा जो चीजें है ना, ये गैर मुस्लिमों को है ना हैरत में डाल देती है, ईमान लाने पर मजबूर करते हैं। इसी किस्म की चंद आयत है, जब चूंकि ये मक्की सूरत है, सूरह तूर मक्का में नाजिल हुई, तो ये बिलखुसूस, वैसे तो पूरा कुरान तीन उनवान पर ही बोलता है, तौहीद, रिसालत, आखिरत। अब उसमें मसले मसाइल भी आ गए, मक्की सूरत में ज्यादा इन तीनों उनवान पर ज्यादा बोला गया है, मक्की सूरतें ज्यादा है। इसमें से एक अच्छा बड़ा नुक्ता बताऊं, खासतौर उन लोगों के लिए जिनको इस्लाम से मोहब्बत है, इस्लाम के काम से, दावत के काम से मोहब्बत है, दावत का काम करना चाहते हैं, उनके लिए बड़ा अच्छा नुक्ता है। कुरान में मक्की सूरतें ज्यादा, मदनी सूरतें कम। मक्की सूरतों में अकीदे पर ज्यादा जोर दिया गया है, ईमान पर ज्यादा जोर दिया गया है, तौहीद पर ज्यादा जोर दिया गया है, रिसालत पर ज्यादा जोर दिया गया है, आखिरत पर ज्यादा जोर दिया गया है, मसाइल पे जोर नहीं दिया गया। मसाइल का जो तस्करा मदनी सूरतों में हुआ। तो कुरान का ज्यादातर बेशतर हिस्सा अकीदे पर है, ईमान के ऊपर ज्यादा प्रेशर मसाइल का नहीं। अगर ये बात सही है, सही मालूम हो रही है, तो हमें भी आज नहीं, कयामत
قیامت تک اسی اصول کے تحت چلنا ہے کہ ہماری دعوت تبلیغ میں ہماری زبان سے جو الفاظ نکلے وہ عقیدے پر زور دینے والی ہوں، ایمان پر زور دینے والی ہوں، توحید پر زور دینے والی ہوں، شرک کے رد بلیغ پر زور دینے والی ہوں، رسالت کو ثابت کرنے والی ہوں، آخرت پر ایمان لانے کے بارے میں ہوں، مسائل پر نہیں۔ تو یہاں ہاتھ باندھ رہا کہ تو یہاں ہاتھ باندھ رہا بول کے چار مہینے سے اس کا جو دماغ کھا رہے، چار مہینے کے بعد اتنی خوشیوں کے پیٹ تھپتھپا رہے، اب ہوا بھائی پہلے بھی کوئی فائدہ نہیں ہے بھائی، غلط مت سمجھو۔ اگر میری بات کو تھوڑا نہ مانے تو میرے پتا سے آپ کتنا جانتے پتا نہیں، میں بہت سارے لوگوں کے گھروں میں گیا ہوں، میں بریلیوں کے گھروں میں گیا ہوں، تبلیغی کے بریلیوں میں گھروں میں گیا ہوں، جماعت اسلامی کے اہل حدیث ہوں، ایسے بھی اللہ معاف کرے اور حدیث کے دعوے دار دیکھا ہوں جن کے گلے میں تعویذیں ہیں اور خاندانی ہیں، کیوں ہوا ایسا؟ وجہ یہ ہے کہ عقیدے کی اہمیت امپورٹنٹ ہے، ایمان کی اہمیت یہ اہم ہے، قرآن کی صورتیں بتا رہی ہے۔ اب آپ بتاؤ، ایک بگنر، ایک نیا انسان، بالکل بگنر نیا، وہ جب قرآن کو پڑھے گا، پورا قرآن 114 سورے جب پڑھے گا، تو چونکہ 80 سے زیادہ، 114 میں 80 یا 86 سورتیں صرف مکی ہے، تو اس کے ذہن میں کیا گھومے گا؟ توحید، رسالت، آخرت، عقیدہ، ایمان، ہے نا؟ 20-30 سورتیں جو ہے وہ مدنی ہیں، مسئلے مسائل، طلاق کے مسائل، خلا کے مسائل، نکاح کے مسائل، عورتوں کے مسائل، معاشرے کے مسائل، کہ کسی کو گالی مت دو، کسی کی غیبت مت کرو، یہ مسائل، ٹھیک ہے؟ بگنر ہے، نیا ہے، مبتدی ہے۔ اب اس کو قرآن پڑھتے ہیں 10 سال ہو گئے، 10 سال بعد اب وہ قرآن پڑھ رہا، قرآن سے کیا ملے گا اس کو؟ پھر سیم پرسنٹیج رہنے والا ہے، وہ کتنا بھی بڑا اور ایکسپرٹ کیوں رہ جائے قرآن کا، تب بھی پرسنٹیج سیم رہنے والا ہے۔ 80 سے زیادہ صورتیں مکی رہنے والی ہیں، 30 لگ بھگ 30 یا 30 کے کم جو ہے صورتیں مدنی رہنے والی ہیں۔ جب بھی 10 سال کے بعد ایکسپرٹ ہونے کے بعد جب پڑھے گا، تب بھی عقیدے کے بارے میں زور زیادہ ملے گا، تو ہی پر ہی زیادہ زور ملے گا۔ گویا کہ ہماری زندگی، ہماری سوچ بھی قرآن کے اس اصول کے تحت ہی ہونی چاہیے۔ آج ہماری دعوت و تبلیغ میں جان کیوں نہیں ہے؟ آج ہمارے دعوت و تبلیغ میں فروٹفل، کیا کہتے اس کو، نتیجہ خیز نتائج کیوں نکلتے ہیں؟ کیونکہ ہم طور طریقہ بھی قرآن حدیث سے لینا چاہیے، نہیں لیتے، عقل سے لیتے ہیں، تجربے سے لیتے ہیں۔ عقل اور تجربے کی اسلام میں کوئی اہمیت نہیں۔ آئیے آیت، قرآن کی آیتوں کی طرف پڑھتے ہیں۔ سورہ طور، چونکہ مکی سورت ہے، اس میں توحید کا تذکرہ ہے، رسالت کا ہے، آخرت کا ہے، آخرت کا ہے، جنت اور جہنم کا ہے۔ یہاں پر جنت کے تعلق سے چند باتیں اللہ تعالیٰ پر بیان کر رہا ہے، آئیے اس کو دیکھنے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں جس طرح اللہ بیان کر رہا ہے اس طرح ہم وہاں چلے جائیں، دل کے اعتبار سے، دماغ کے اعتبار سے، خیال کے اعتبار سے، اور اس میں کھو جائیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے سورۃ طور، سورہ نمبر 52، آیت نمبر 17 میں اللہ کہتا ہے ان المتقین فی جنات و نعیم، بے شک متقی لوگ جنتوں میں ہوں گے، یعنی کہ باغات میں ہوں گے، اور نعیم یعنی نعمتوں میں ہوں گے۔ متقی لوگ باغات میں ہوں گے، جنت، یہاں پہ لفظ کیا ہے؟ جنات، جنت کی جمع ہے۔ جنت ہم بولتے ہیں تو آج ایک نام ہم نے دیا ہے، قرآن نے دیا، حدیث نے دیا، جنت مطلب دوزخ کے مقابل جو چیزیں وہ جنت، جبکہ عربی زبان میں جنت کہتے باغ کو، گارڈن کو، کیونکہ اس کو دیکھتے ہی دل خوش ہو جاتا ہے، ایک تمامت دل اور دماغ میں چھا جاتی ہے، سکون، اطمینان، وقار۔ تو اللہ نے ایسی چیز کو جنت بنا ہے، اور صرف وہ گارڈن نہیں ہے، نعیم، نعمتیں بھری ہوئی ہیں، نعمتیں، نعمت نہیں، نعمتیں بھری ہوئی ہیں وہاں پر۔ اور یہ جنت، یہ نعمتیں کس کے لیے ہیں؟ متقیوں کے لیے۔ اب متقی کے تعلق سے، تقوی کے تعلق سے آپ نے بہت باتیں سنی ہوں گی، آج دو جملوں میں تقوی یا متقی کا معنی ہم بتا رہا ہوں۔
کیوں تقوی اور متقی کے تعلق سے بتانے کی ضرورت ہے بولے تو تقوی کے تعلق سے، غور کیجیے، تقوی کے تعلق سے اور متقیوں کے تعلق سے زیادہ تر لوگوں کو آدھی ڈیفینیشن معلوم ہے، آدھی، آدھا اس کا تعارف یا تاریخ اس کو معلوم ہے، آدھی تاریخ زیادہ تر ہم سے محو ہے، ہم سے دور ہے، یا ہمارے ذہن میں نہیں آتی، یا بتائی نہیں جاتی، یا خیال نہیں جاتا ہے. تقوی، تقوی کہتے ہیں عام طور پر جو کہا جاتا ہے وہ ہے گناہوں سے بچنا. بے شک یہ معنی مفہوم ہے، بے شک یہ معنی اللہ کے، اللہ کے ڈر کو بھی تقوی کہتے ہیں، گناہوں سے بچنے کو بھی تقوی کہتے ہیں. تو اللہ کے ڈر کی وجہ سے گناہوں سے بچنا یہ کیا ہے؟ تقوی ہے. اس کا ایک اور حصہ ہے، وہ ہے اللہ کے ڈر کی وجہ سے نیکیاں کرنا، یہ بھی تقوی ہے. ہم کیا بولتے ہیں کہ لمبی داڑھی، خوبصورت چہرہ، اچھے کپڑے پہنے، تو ہم دیکھتے بولتے متقی ہیں. نہیں، متقی کے لیے دل کا عمل یعنی ڈر اور جسم کا عمل یعنی نیکیاں کرنا اور گناہ بچنا، یہ دونوں شامل ہیں. شکل صورت سے کوئی متقی نظر نہیں آتا، اور نہ آج کل کے ماحول کے حساب سے، حقیقت بتا رہا ہوں، جتنا زیادہ لمبی داڑھی چھوڑ رہے معلوم ہے وہ لپا ڈپی الٹے سے کام کر رہے، اس لیے چھوڑ رہے تاکہ اس کے آڑ میں چھپے رہے. میں کسی خاص شخص کی طرف اشارہ نہیں کر رہا ہوں، کسی خاص کے بارے میں سوچ بھی نہیں رہا ہوں، ایک عام رول، ایک عام معاشرے میں جو ماحول بنتا جا رہا نا، جان بوجھ کے داڑھی چھوڑیں گے جان، کیونکہ کام جو اسے کرتے رہتے. یہ مت سمجھو کہ جو داڑھی چھوڑتا ہوں وہ تو چوری کر رہا ہوگا، چور کی داڑھی میں تنکا رہتا، ایسا بھی نہیں ہے. بتلانا مقصد یہ ہے کہ داڑھی چھوڑے، کپڑے اچھے پہنے تو متقی، یہ غلط ہے. متقی کے لیے دونوں آ رہے ہیں، ایک دل کا عمل یعنی کہ ڈر اللہ کا، دوسرا جسم کا عمل یعنی یا تو نیکیاں کرنا یا گناہ سے بچنا. تو تقویٰ جس طرح گناہ سے بچنے کا نام ہے، اسی طرح نیکیاں کرنے کا بھی نام ہے. اتنی بات اگر سمجھ میں آئی ہے، یہ سمجھ لیں آپ، یہ دعویٰ بھی کریں کہ جس شخص کو آپ پانچ وقت مسجد کی طرف نماز پڑھنے کے لیے جاتا ہوا دیکھیں، آنکھ بند کر کے بولا کہ متقی ہے، کیا بولنے کا؟ میں نے تو ایک بار بھی دیکھا نہیں کہ وہ کسی گناہ سے بچتا. گناہ سے بچتے ہوئے دیکھنا شرط نہیں ہے، گناہ سے بچنا اس کا ذاتی اور انفرادی عمل ہے. وہ کب کہاں کس گناہ سے بچتا ہوا تو ہوتا آپ کو دکھ بھی نہیں سکتا. آپ کو جو دکھتا اس کا اس کی نیکیاں دکھیں گی، آپ کو ظاہری اعمال دکھیں گے. کبھی ایسا نہیں بولیں گا نا کہ بھائی آج میں نے فلم کا ٹکٹ نکال لیا تھا، دیکھ تیرے سامنے آج کینسل کر رہا، یہ کبھی سے نہیں دکھنے والا. لیکن آپ جا رہے السلام علیکم، بولیں گا وعلیکم السلام، کہاں جا رہے ہیں، ارے جاؤ کا وقت ہو رہا ہے چلو نا، یہ آپ کو دکھ سکتا. آنکھ بند کر کے بولنا جو نیکیاں کر رہا اللہ کے ڈر کی وجہ سے، تو متقی ہے. یہ تقوی کی دو راستے، دو سکے. صرف ایک سکے کو بتانے سے تقوی سمجھ میں نہیں آتا، دونوں سکوں سے ہی کرنسی بنتی، سکہ بنتا، دونوں پہلوؤں سے ہی ایک سکہ بنتا. ان المتقین فی جنات و نعیم، بے شک متقی لوگ، اللہ سے ڈرنے والے لوگ، اللہ سے ڈر کر نیکیاں کرنے والے، اللہ سے ڈر کر گناہ سے بچنے والے، یہ متقی لوگ ہیں، یہ جنت میں اور باغوں میں اور نعمتوں میں رہیں گے. فاکہین بما آتاہم ربہم، کیا لفظ اللہ استعمال کر رہا ہے؟ فاکہین مطلب خوش ہوں گے. بما آتاہم ربہم، ان کے رب نے انہیں جو کچھ دیا ہوگا اس پر خوش ہوں گے. اب خوش ہوں گے بولے تو اس کا معنی مفہوم اتنا زیادہ سمجھ میں نہیں آتا. اس کے بعد اگر ایک انگلش لفظ ہے وہ استعمال کروں گا نا تو جھٹ سے سمجھ میں آ جاتا. اور سیٹسفائیڈ ہوں گے جو اللہ نے ان کو دیا ہوگا. آج سیٹسفیکشن سب کچھ ہے، کیا ہے، سیٹسفیکشن ہی نہیں ملتا، ترپتی نہیں ملتی، سب ہے لیکن جو دل کی جو خوشی ہے نا اس کو سیٹسفیکشن بولتے لوگ. ظاہری سب خوش ہے، اندرونی جو دل کی خوشی ہے سیٹسفیکشن بولتے ہیں اس کو.
वो नहीं मिलती, जाहिर ये अलग है। अल्लाह कह रहे जिन्हें हम जन्नत में दाखिल करेंगे वो दिली एतबार से भी खुश रहेंगे, सेटिस्फाइड रहेंगे। वाकाहुम रब्बुहुम अज़ाब अल-जहीम, ऊपर जहन्नमियों को भी तस्किरा हुआ है, इसलिए अल्लाह तआला यहाँ पे जहन्नम का भी तस्किरा करते हुए कहता है हम उन्हें जन्नत में दाखिल करेंगे और उन्हें हर एक नेमत उन्हें देंगे, सिर्फ देकर छोड़ेंगे नहीं, वो उससे मुतमईन भी रहेंगे, खुश भी रहेंगे, सेटिस्फाइड भी रहेंगे। यानी देखो ना, परफेक्शन की जो आला और इंतहा जो हो सकती ना, वो अल्लाह दिखा रहा है, इस आयत को बयान कर रहा है। परफेक्शन, परफेक्ट उसकी आला इंतहा क्या हो सकती है, आला मेयार उसका तस्करा कर रहा है, जन्नत में दाखिल कर रहा है, जन्नत के अंदर बागात और नियामत है और हर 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 चीज अल्लाह दे रहा है, और देने के बाद सेटिस्फेक्शन भी दे रहा है कि इंसान सेटिस्फाई रहेगा, जरा भी कजी टेढ़पन दिल में तंगी नहीं रहेगी। और फिर अल्लाह इसके मुकाबले में एक और, उसके मुकाबले एक और बड़ी नियामत का तस्किरा कर रहा, वो कहता है वाकाहुम रब्बुहुम अज़ाब अल-जहीम, अल्लाह तआला उन्हें जहन्नम के अजाब से बचा लेगा। अब देखो जन्नत का तस्किरा हुआ, जन्नत में जाने का तस्किरा हुआ, जन्नत की नेमतों का तस्किरा हुआ, जन्नत की नेमतों से सेटिस्फाई होने का तस्किरा हुआ, जहन्नम से बचने का कहां से सवाल पैदा होता है। अल्लाह बोला नहीं, इतना जल्दी मेरे एहसान को फरामोश मत करो, तुम्हें अगर सिर्फ जहन्नम से बचा लिया जाता तो भी तुम ऑलरेडी सेटिस्फाइड रहते थे, ऑलरेडी खुश रहते थे कि जहन्नम से तो बच गए कम से कम। मैंने एहसान दर एहसान किया तुम पर कि जहन्नम से तो बचाया ही बचाया, जहन्नम के अजाब से बचा ही बचाया, जन्नत भी दे दिया, तो एहसान दर एहसान, एहसान पर एहसान अल्लाह। इसलिए सहाबा का जो अमल हमें मिलता है वो जन्नत की ख्वाहिश जहां करते थे उससे कहीं ज्यादा अल्लाह से बोलते थे अल्लाह ने जहन्नम के अजाब से बचा, सिर्फ जहन्नम के अजाब से भी बच गए तो बोलते थे हम कामयाब हो गए। और यही बात कुरान ने भी, कुरान ने कहा है कि जो जहन्नम के अजाब से बचा लिया गया वो कामयाब हो गया। जन्नत में जाने का तज़किरा तो बाद में आता है, जो जहन्नम के अजाब से बचा लिया गया वो जन्नत में गया, क्या वो कामयाब हो गया। قلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعلمون تعملون اللہ کہتا ہے قلوا واشربوا قلوا بہت فیمس الفاظ ہے یہ آیت کے ہم ہر کوئی چلتے پھرتے الفاظ استعمال بھی کرتا قلوا واشربوا قلوا واشربوا یعنی کھاؤ اور پیو قلوا واشربوا هنيئا خوب مزے اور لذت کے ساتھ کھاؤ اور پیو हनी आ मजा और लज्जत टेस्ट सिर्फ खा रहे और दिल को नहीं लग रहा तो लग रहा ऐसा खाना पीना नहीं देंगे वहां पर जन्नत में। खूब खाओ खूब पियो मगर पूरे मजे के साथ है? कभी कभी है ना मैं इन आयतों को समझने के लिए मैं कभी कभी मैं भी खुद गौर करता हूँ तस्वर करता हूँ, आप भी इस तरह का तस्वर कीजिए कि दोपहर में जब तीन रोटी खाना था सात रोटी खींच ली खा ली और फिर आम का जूस की बॉटल रखी थी वो भी गटक कर दिए और शाम में मजबूरन चाहते हुए न चाहते हुए दोस्त ने दावत दिया होटल में गया तंदूरी सामने आ गई, चिकन तंदूरी, चिकन कंटक्की, चिकन 65, मटन 65, जो भी आया मजेदार एकदम आया, मजबूरन दो बड़ा यार खा यार दो निवाले। आप कैसा खाते मालूम है क्या, तो भी ऐसा लगता आप का उल्टी करता कि मैं उसको देख के, लेकिन चूंकि मजबूरी है एक आध निवाला चखा नहीं चखा, का टेस्ट से मतलब है न भूख से मतलब है ना, खाना वही है खाया जाता है, बहुत अहमियत है उसकी, लेकिन चूंकि पेट भर गया है ख्वाहिश भी खत्म लज्जत भी खत्म भूख भी खत्म, ये होगा एक मंजर। दूसरा मंजर
कम से कम दो दिन से भूखे हैं और खा भी रहे हैं तो सूखी रोटी मिल रही या थोड़ी सी दाल बच्चे पाल दाल मिल रही। अब दोस्तों ने दावत दिया चिकन कंटक्की की, चिकन 65 की, मटन 65 की, या अच्छी जो भी लजीज चीज रहती वो। अब आप देखो ऐसा दिल में ठंडक पहुंचा के उसको उठाएंगे, सुनने अभी मजा आता, कुछ भी मजेदार लगता, फिर उसको मुंह में रखेंगे क्या खाए तो पिघल जा रहा है, मुंह में डाले दो मेहनत करने की जरूरत नहीं, पिघल जा। इतना मजे के साथ एक एक निवाला खाएंगे और खाते खाते एक लेवल पे आ जाता ना, अब बोलते अब ये स्लो स्पीड खत्म हो गया, अब घुसाओ अंदर देख खप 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 पूरा खाते। ये जो मजा है, जो सेटिस्फेक्शन है ना, इसको बोलते लज्जत। ये मेरा तजुर्बा है ना, इंसान होने के जैसा मैंने सोचा, आप अपने अंदाज से मिसालें सोच सकते हैं, क्योंकि कुरान मजीद उन्हीं बातों का तस्किरा करता ज्यादातर, इसका तजुर्बा इंसान करता देखा हुआ रहता। कुरान अगर ऐसी बातों का तस्किरा करे जिसको इंसान नहीं जानता, जिसका तजुर्बा नहीं है, तो कुरान समझ में नहीं आता। कुरान जन्नत यानी बागों का जिक्र कर, कुरान अंगूर का जिक्र कर रहा है, कुरान सेब का जिक्र कर रहा है, क्यों कर रहा है? क्योंकि ये इंसानों को मालूम है, जब सेब खाएंगे ना, सेब का जब मजा आएगा ना, तो जन्नत के सेब का भी एहसास पैदा होगा। कुरान ऐसी फल का तस्किरा करा जिसके बारे में अब तक न किसी दुनिया ने सुना है न उसके बारे में जानते हैं, तो जान लो जो चीज देखे नहीं उसके बारे में क्या सोचना, जाएंगे देखेंगे तो वो लगाव वो मोहब्बत नहीं पैदा होती। कुरान उन्हीं बातों का तस्किरा करता जिसका प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस इंसान को होता, तो लज्जत ख्वाहिश और मजा ये एक्सपीरियंस इंसान करता, तो कुरान कहता है कुलू वश्रबू हनी आ, खाओ और पियो पूरे मजे के साथ, पूरी लज्जत के साथ। बिमा कुंतुम तअमलून, क्यों खाना और पीना है, क्यों जन्नत में आए? बड़े बड़े डींगे मारते थे इसलिए, बड़े बड़े बयान करते थे इसलिए, बड़ी बड़ी नसीहतें करते इसलिए। कुरान कहता है बिमा कुंतुम तअमलून, तुम्हारे अमल की वजह से आओ, इससे अमल की बड़ी अहमियत मालूम होती। इसलिए कुरान मजीद ने जहां कहीं भी ईमान का तस्किरा किया अकेला नहीं किया, मन आमन बिल्लाही जहां कहा वहीं पर वह अमिन सालिहा कहा, जो कोई अल्लाह पर ईमान लाए और नेक अमल करे, दोनों को लाजिम और मंजूम एक दूसरे पर डिपेंड करार दिया। इल्ला ये के किसी को अमल का मौका ही ना मिले तो उसका ईमान खुद अमल में दाखिल हो गया। याद रखिए इस नुक्ते को, नहीं तो बहुत सारे लोग बोलते क्या अमल नहीं भी करो तो चलता ईमान ला लेना, ये भी तो एक अमल ही है। जिसको अमल का मौका नहीं मिला, ये मौत अपने हाथ में थोड़ी है, वो आ जाती, जिसको अमल का मौका नहीं मिला उसने ईमान लाया मर गया तो उसका ईमान खुद अमल में दाखिल है, ईमान लाना भी एक अमल ही है। तो उस आयत पर खरा उतरा, अल्लाह पर ईमान भी लाया, अमल भी कर लिया उसने। अमल कौन सा था? ईमान लाने वाला अमल। जिसको अमल का मौका मिला तो उसको ईमान भी लाना है और अमल भी करके दिखाना है। बिमा कुंतुम तअमलून, तुम खाओ और पियो जन्नत में ऐश करो इस वजह से कि तुमने अमल किए, नेक और सालेह अमल तुमने किए। आयत नंबर 19 यहां पर मुकम्मल हुई। आयत नंबर 20 के अंदर अल्लाह ताला बड़ी जबरदस्त बात कहता है, बढ़ो आगे। आयत नंबर 20 के अंदर आगे अल्लाह कहता है मुत्तकीन अला सुरुरिम मसफूफा, वो जिन्नती लोग तकिया लगाए बैठे होंगे। मुत्तकीन ये उर्दू का ही लफ्ज में इस्तेमाल हुआ है, तकिया जो हम बोलते हैं ना टेक लगाने की चीज को तकिया बोलते हैं, हमने उसको सिराना बना दिए। सिराना मतलब सर के पास रखने की चीज, बाद में असल में है तकिया है, टेक लगाते हो, टेक लगाने की चीज क्या बोलते हैं? उर्दू में एक और कहावत भी तकिया कलाम बोलते ना,
मतलब बार बार में जो इंसान किसी लफ्ज को कि जुमले को दोहरा रहा बार बार, तो उसको बोलते तकिया कलाम। तकिया कलाम क्यों कहते हैं, जब तक वो लफ्ज नहीं बोलता ना उसको बोलना भी नहीं जमता, उसको बोले ये लफ्ज छोड़ के बोल तू तो उसको बोलना भी आएगा, क्योंकि उसको टेका लगाई हुई है, उसकी वजह से बात कर सक रहा। तो तकिया कहते टेक लगाने को, मुत्तकीन यानी वो टेक लगाए हुए बैठे होंगे, मसनद होंगे, सोफा सोफा सेट बैठे होंगे, अला सुरूर इस पे तख्तों पर, तख्ते तख्तों पर टेक लगाए बैठे होंगे, मसफूफा वो तख्ते कैसे हैं एक दूसरे से मिले हुए, तख्ते कैसे हैं एक दूसरे से मिले हुए। मिसाल के आप घर का जब कोई साजो सामान देखते हैं अगर वो बिखरा हुआ हो तो उसमें कोई नज्म और जब्त न होने की वजह से बेढंगा नजर आता है ना। वही साजो सामान अगर किसी सिस्टम के तहत किसी नज्म के तहत अगर रखा हुआ हो तो उसमें भी खूबसूरती आ जाती है। कुरान इसी बात का तस्करा कर रहा है, आला सुरूरी मसफूफा, मसफूफा सख्त बने हुए है, जो तख्ते हैं जो मसनद है जो बैठने की जगह है वो एक दूसरे से लग लग के सिस्टमेटिक रखे हुए होंगे। जैसे आप एक बात बता रहा हूं ख्याल तसव्वुर करने के लिए, जो राज दरबार जो होता है राजा का दरबार, वो आप देखेंगे राजा बीचों बीच बैठा हुआ होता है, राइट साइड में मंत्रियों की वजीरों की, दूसरे साइड में आलिमों की या अकलमंदों की या उसको राय मशवरा देने वालों की एक अलग सफ होती है, सब एक सिस्टमेटिक वे में लगे हुए रहते हैं, सिस्टमेटिक कोई आगे कोई पीछे रहता, नज्म समझ में आता है। तो अल्लाह कहता है ये तकिया लगाए बैठे होंगे तख्तों पर और तख्ते एक दूसरे से मिले हुए होंगे, सिस्टम होगा उसमें खूबसूरती होगी। वज़वजनाहुम बिहूरिन ईन, आज यही खत्म करते हैं, आगे एक और आयत लेकर आया था लेकिन आज यही खत्म करेंगे, बात पूरी सुनिए। وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ, قرآن کی یہ ایک انوکھی آیت ہے, یونیک آیت ہے, اکلوتی. وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ, ہم یہ سمجھتے ہیں جنت میں جب ہم جائیں گے تو عیش ہی عیش ہے جو دل چاہے گا وہ کرنے کا. देखो मैं सही बोल रहा हूँ, हाँ बोलते चलना, जन्नत में जब हम जाएंगे तो ऐश ही ऐश है, जो चाहे दिल वो करने का, जितनी चाहे हूरे अल्लाह अपने को देगा, जिसका चाहे देखे तो उसका इस्तेमाल करने का, जहां से जो दिल बोले तोड़ तोड़ के खाने का है ना। अब चूंकि दुनिया में कस मार मार के मारक आदत है, वहां पे सिगरेट भी फट से दिल, जन्नत भाई जो दिल वालों को मिलने वाला ना, एक सिगरेट गोल्ड फ्लैग उठाएगी कस मार लेने का, दिल वाला नहीं यार थोड़ा बहुत माफ भी चाहता हूं, अल्फाज उतार चढ़ा हूं, समझाना मकसद है नहीं यार, दुनिया बहुत सुन लिया था ना, अमेरिका में नंगे घूमते, मैं नंगा घूमूंगा घूम रहे, क्या ये जन्नत है, क्या ये जन्नत है, अगर ऐसा समझ रहे हैं तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी है, जन्नत इसका नाम नहीं है, जन्नत भी उसूलों के तहत है, क्योंकि अल्लाह ताला कोई भी काम बेरंगा नहीं करता, अल्लाह ताला कोई भी काम बेरंगा बगैर सिस्टम वाला नहीं करता, जन्नत भी उसूलों के तहत है, बेशक जन्नती को हर वो चीज मिलेगी, इसके आगे आयत मिम्मा यश्तहून, जो वो ख्वाहिश करेगा हर वो चीज उसको मिलेगी, लेकिन उसूल के तहत, वो उसूल में से एक उसूल यहां कुरान जिक्र कर रहा है, इसी वजह से सारी बातें बयान कर रहा हूं। उसूल क्या है, अल्फाज हो रहा का तस्करा है, अनगिनत हो रहा है ना, इस्तेमाल करो, लौटा नहीं, वो ज़वज़नाहुम, हम निकाह करेंगे बिहूरिन ईन, बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरों के साथ, हूरों के साथ अल्लाह निकाह कराएगा तब जाके वह हलाल होंगी, खाली कुछ तो भी अपेयर करते हुए जन्नत में घूमूंगा ये तस्वीर नहीं रखना, यह हराम है तो वह भी हराम है। वो ज़वज़नाहुम बिहूरिन ईन,
हम होरों से वहां निकाह करवाएंगे, मतलब जायज हलाल तरीके से अल्लाह तआला होरे देंगे। इतना ही नहीं, होरे तो उनकी मिलने वाली है। कुरान में आता हदीस में तस्करा आसलम बाकायदा हदीसे हम तक पहुंचाए। आप सलम कहते हैं कि अल्लाह तआला हर जन्नती को इस दुनिया की औरतों में से दो औरतों को उसके निकाह में देगा, निकाह करवाएगा। एक जन्नती मर्द को दो जन्नती औरतें अल्लाह देगा। कैसे? चुप तो नहीं देगा, हाँ चल यहाँ पे लाइन लगी हुई है, जो पसंद करना है कर ले, ये मामला है ही नहीं। अल्लाह तबारक व तआला अपने इंसाफ के साथ एक जन्नती मर्द को दो जन्नती औरतें दुनिया की इंसानों में से दो जन्नती औरतों को निकाह करवाएगा और देगा। वैसा हुए भी जायज तरीके से दी जाएंगी। जन्नत उसूल और कायदे के साथ है, ऐसा नहीं कि जैसा सेब तोड़ के खा रहे तो इधर से राइट साइड में नियत करते ही कोई चमत्कारी दुनिया नहीं है। वो हाथ कमाते ही गोल्ड फ्लैग भी आ गई, इधर से क्लासिक भी आ गया, इधर से वो सिगरेट आ गई, इधर से ऐसा नहीं होने वाला। नंगे नहीं घूमने वाले, वहां पे तकवे का लिबास रहेगा। बेरंगी दुनिया नहीं है वो, बाकायदा दुनिया ही है वो, कोई ख्याली दुनिया नहीं, हकीकी दुनिया जन्नत। इसलिए तो अल्लाह का बार बार बोलता है ये मामूली दुनिया के लिए तुम इतना तकलीफ उठा रहे हो, इसके मुकाबले हमने बहुत बड़ी चीज रखी है। ये जैसी दुनिया है ना वैसी ही है, मगर इससे बदले जहां बेहतर है। वो कोई ख्याली दुनिया नहीं है, याद रखिए। जन्नत या आलम है आखिरत है, कोई ख्याली नहीं है। जैसा ख्वाब में हो रहा कुछ तो भी उठे है पूर्ण, कोई तो अपने से पूछ रहा, बोले नहीं बोले समझ में आया आया नहीं आया, ऐसा नहीं है। वो हकीकी दुनिया है, ख्याली नहीं। ज़व्वजनाहुम बिहूरिन ईन, अल्लाह तआला ये कहकर उसूल बयान कर रहा है कि मेरे बंदे, मेरे जन्नती बंदे जन्नत में जाएंगे, उन्हें हर वो चीज मिलेगी जिसकी वो ख्वाहिश करेंगे। लेकिन चूंकि दुनिया में गलत सही सारी चीजें बता दी गई है, तो हमारे दिमाग में गलत बातें आती। जन्नत में जाने से पहले ही दिल को कीना कपट हसद इस किस्म की बुराइयों से पाक साफ करके जन्नत में दाखिल किया जाएगा, तो वह नंगे घूमने का सवाल नहीं आएगा, ख्याल भी नहीं आएगा। दूसरे समझाने के लिए बोल रहा हूं, दूसरे किसी की जन्नती के जन्नत में चोरी छुपके दाखिल होके क्या चल रहा झांकने का ये भी ख्याल नहीं आएगा। जन्नत उसूल के तहत है, बेशक जन्नती को उसकी हर ख्वाहिश के मुताबिक चीज मिलेगी, लेकिन उसूल के तहत। ये मेरे चंद बातें थी सूरह तूर के मुताबिक। अल्लाह से दुआ, अल्लाह ताला हमें जन्नत का चाहने वाला बनाए, जन्नत के लिए सही अकीदा सही ईमान और सही अमल करने वाला हमें बनाए। वाकु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।